का बजना एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम रहता है। जनरल पॉपुलेशन में देखा गया है कि अबाउट 15 से 20% पेशेंट को कानों का बजना का सिम्टम रहता है। इसको हम टेक्निकली टिनिटस बोलते हैं, और टिनिटस जो है वो इट्स अ फेयरली कॉमन प्रॉब्लम, लेकिन इसमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स दिस इज अ सिम्टम ऑफ सम डिजीज, इट्स नॉट अ डिजीज इटसेल्फ। तो अगर हम हिस्ट्री लेते हैं इन पेशेंट्स का, तो इनमें काफ़ी पेशेंट्स में कुछ हियरिंग लॉस रहता है, कुछ चक्कर भी रहते हैं। तो ये जनरल पॉपुलेशन में ज़्यादा ओल्ड एज में देखा जाता है। पेशेंट को कान में या सिर में कहीं कुछ ना कुछ आवाज़ फील होती है, खासकर जब सन्नाटा होता है या रात को सोते हैं, लेटते हैं सोने के लिए, उस टाइम आवाज़ रहता है काफ़ी। 5-6 टाइप की आवाज़ें पेशेंट को आ सकती है, जिसको हम ब्रॉडली टिनिटस बोलते हैं। इसमें बजिंग सिम्टम रहता हो सकता है, विसल बज सकती है। कई पेशेंट्स बोलते हैं उनको इंसेक्ट रिंगिंग हो रहा है, झिंगूर की आवाज़ इंसेक्ट्स की आ रही कान में, या कईयों को हम देखते हैं हमिंग की आवाज़ करके साउंड रहता है। कुछ पेशेंट्स को इवन इंजन नॉइज़ भी लगता है, जैसे मैकेनिकल बोलते हैं हम, मैकेनिकल मशीन चल रही हो, वो वाली साउंड भी काफ़ी पेशेंट्स को आता है। ब्रॉडली स्पीकिंग एंड टेक्निकली स्पीकिंग 2 टाइप के लोग होते हैं, 2 टाइप का टिनाइटस रादर होता है, जो कि हमें मैनेज करना होता है। पहला सबसे कॉमन, जो कॉमनेस्ट होता है, जो जनरल पॉपुलेशन में होता है, वो होता है सब्जेक्टिव टिनाइटस। इसमें वो मरीज आते हैं जो सिर्फ खुद इस साउंड को परसीव करते हैं और कोई नहीं सुन सकता है, और एटमॉस्फेयर में कोई नॉइज नहीं है, लेकिन सन्नाटे में उनको खुद सुनता है ये, तो इसको सब्जेक्टिव टिनाइटस बोलते हैं। इसमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स द डिजीज इज इन द इनर ईयर और द ईयर, और सम टाइम्स वेरी रेयरली इन द ब्रेन। तो ऐसे मरीजों को ये मेजॉरिटी ऑफ सच पेशेंट्स आर ओल्ड एज पेशेंट्स, जहाँ की डिजेनरेटिव प्रोसेस कंटिन्यू रहता है, कानों में हियरिंग लॉस हो जाता है एज के साथ, तो उनको ये आवाज़ें भी आती हैं। दूसरी कैटेगरी रहती है ऑब्जेक्टिव टिनाइटस की, जो कि ऐसा साउंड रहता है जो कि कान के अलावा आसपास जनरेट होता है। आसपास मतलब बॉडी में ही, कान के आसपास किसी हिस्से में जनरेट रहता है या उसमें होता है। ये वाला जो ऑब्जेक्टिव टिनिटस होता है, ये मोस्टली दिल की धड़कन के साथ साउंड चलता है, जैसे ढक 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 ढक, बिल्कुल हार्ट बीट के साथ चलता है। तो इसमें मैक्सिमम पल्सेटाइल टिनिटस हम बोलते हैं कि पल्स के साथ चल रहा है। इसमें कॉजेज मोस्टली ब्लड वेसल के रहते हैं, कुछ ना कुछ ब्लड वेसल होता है जो कान के पास से प्रोमिनेंट हो जाता है, या कोई ऐसा ट्यूमर या लीजन आ जाता है जो कि पर्दे के पास हार्ट बीट के साथ साउंड ट्रांसमिट करता है। ब्रॉडली हम इन दोनों टाइप के टिनाइटस को इन्वेस्टिगेट करते हैं, क्योंकि सीरियस कॉजेज ऑल्दो आर वेरी रेयर, बट दे नीड टू बी रूल्ड आउट एंड ट्रीटेड। तो सब्जेक्टिव टिनाइटस जो को पेशेंट परसीव करता है, वो मोस्टली बिनाइन प्रॉब्लम रहता है, लेकिन उन सब में हमने ऑडियोमेट्री करना होता है, हियरिंग टेस्ट करते हैं, और कुछ उनमें से पेशेंट्स का स्पेशल टेस्ट करते हैं, जैसे स्पेशल टेस्ट ऑफ हियरिंग करते हैं, या उनमें MRI करते हैं, या ब्रेन का CT करते हैं। ये करना पड़ता है कुछ केसेस में, बट मोस्टली सुनाई का टेस्ट करना पड़ता है सब, और उसके साथ इसको डायग्नोज करते हैं और ट्रीट भी करते हैं। ऑब्जेक्टिव टिनाइटस जिसको हम बोलते हैं, जो कि पल्सेटाइल रहता है मैक्सिमम टाइम, उसमें हमें हमेशा इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है, उसमें एंजियोग्राफी भी कराना पड़ता है, कई बार अल्ट्रासाउंड डॉपलर कराना पड़ता है, MRI कराना पड़ता है, MR एंजियो कराते हैं हम उन पेशेंट्स में, to find out exactly which blood vessel is going from where, which is causing this kind of tinnitus. Treatment point of view से क्योंकि majority of cases are subjective tinnitus and majority of them are old age people, so उनमें the crux of treatment is psychotherapy and
speech therapy and rehabilitation therapy. So 3 therapies are done to these patients. The basic purpose of treatment of these patients, especially those where we don't find any serious cause of the symptom or disease, so उनमें हम सिर्फ पेशेंट को यूज टू कराते हैं कि ये साउंड से उनका माइंड और ब्रेन यूज टू हो जाता है and that no longer bothers them. So primary aim of treatment in subjective tinnitus is to make them get used to the sound. Many a times, you can say 40-50% times, this sound कभी ना कभी बंद भी हो जाता है, कम भी हो जाता है, and 40-50% times ये continue रहता है, कईयों में कुछ परसेंटेज में increase भी हो जाता है. लेकिन since prolonged cases में patient gets used to it और वो complain नहीं करते हैं, they accept it. In objective tinnitus हमें कुछ ना कुछ definitive treatment करना पड़ता है जिसमें surgeries भी involved रहती है. Thank you.